हेलो दोस्तों, आज हम लगाने वाले हैं कैडी। ये लैपटॉप में मैं एसएसडी लगाया हूँ। ये 256 जीबी का है एक, और बाकी जो दूसरा है वो गूगल ड्राइव है, और यहाँ पे जो है वो डीवीडी राइटर है। ओपन करके दिखा देता हूँ। ये देख सकते हैं डीवीडी राइटर, डीवीडी लगा है। अभी हम लोग डीवीडी राइटर को निकाल के यहाँ पे कैडी लगाने वाले हैं। कैडी कैसे लगता है ये देख सकते हैं आप। 2 कैडी आता है। अभी कौन सा कैडी लगेगा मैं पूरा बताता हूँ। ये 12.7 mm का है, ये थोड़ा जाड़ा वाला है। और ये जो है ये 9.5 mm का, ये थोड़ा पतला वाला है। ये दोनों का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से जाके बाई कर सकते हैं। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो आप ये पतला वाला ले सकते हैं। ये दोनों में लग जाता है, मोटे वाले में भी और पतले वाले में भी लग जाता है। ये मेरा डीवीडी है। डीवीडी में मैं स्क्रू नहीं लगाया हूँ, ये बस निकाला और निकल गया। 12 mm वाला वो लगेगा। इसको कैसे लगाते हैं वीडियो में बने रहिए, मैं आपको पूरा दिखाता हूँ। आप ये देख सकते हैं मैं 12 mm वाले को ओपन कर लिया हूँ। इसमें साथ में क्या क्या मिलता है, ये एक स्क्रू ड्राइवर है ओपन करने के लिए, और इसमें कुछ 4 स्क्रू मिलता है हार्ड डिस्क को कनेक्ट करने के लिए। और ये जो है आपका कैडी है। ये दोनों का कनेक्टर सेम ही होता है। ये नीचे वाला मेरा डीवीडी राइटर है, आप देख सकते हैं, और ऊपर वाला कैडी है। दोनों का सेम कनेक्टर है। इसमें मैं हार्ड डिस्क लगा लेता हूँ पहले। ये मेरा लैपटॉप का हार्ड डिस्क है 2.5 इंच। इसको कैसे लगाना है आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसको ऐसा रख देंगे, आप देख सकते हैं मैं लगा दिया हूँ। मैं ऊपर से टाइट कर लिया हूँ। डीवीडी में दिया है एक छोटा सा ये लॉक, इसको यहाँ से ओपन करेंगे और इसमें यहाँ पे लगा देंगे। यहाँ पे देख सकते, और बाकी जो कनेक्टर है सब सेम ही है। अभी हम लोग इसको वैसे ही लगा के चेक करने वाले हैं क्या लैपटॉप में कनेक्ट होता है दूसरा हार्ड डिस्क कि नहीं होता है। लगाने के लिए वैसा ही है। मैं इसमें लगाया और इसको अंदर पुश कर दिया। अभी ओपन कर लेते हैं लैपटॉप को। माय कंप्यूटर ओपन किया मैं, और यहाँ पे आप देख सकते हैं पहले ये था 256 जीबी का, और दूसरा ये था गूगल ड्राइव। ये गूगल ड्राइव अभी बीच में ये दोनों जो है वो मैं जो हार्ड डिस्क लगाया हूँ कैडी में वो है। मैं इसको ओपन करता हूँ, देख सकते हैं। तो कितना इजी है कैडी लगाना। कुछ भी डाउट रहा तो आप हमें पूछ सकते हैं। हमारा नंबर जो है वीडियो में मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो वीडियो कैसा लगा आप मुझे ज़रूर बताइएगा, और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।